आज स्वेगी एनिमल टीम पहली बार एक बहुत बड़े और शानदार होटल में नौकरी करने आई थी। यहाँ का माहौल देखकर सबकी आंखें खुली की खुली रह गईं। गाय ने सबको इकट्ठा किया और समझाया, याद रखना, ये जगह बहुत रॉयल है, किसी से कोई गलती नहीं होनी चाहिए। डॉग ने अपना कॉलर ठीक करते हुए कहा, चिंता मत करो, मैं तो देखो पहले से ही एकदम प्रोफेशनल लग रहा हूँ। बंदर उछल कूद करते हुए बोला, और मैं यहाँ एंटरटेनमेंट का पूरा जिम्मा संभालूंगा। कबूतर ने भी शान से अपनी गर्दन उठाई और कहा, मैं रिसेप्शन पर बैठकर हर आने जाने वाले का दिल से स्वागत करूंगा। तभी पहला मेहमान होटल के अंदर आया। बंदर ने आव देखा ना ताव, उछलकर उनके सामने खड़ा हो गया और जोर से बोला, नमस्ते सर जी। बेचारे मेहमान तो डर ही गए। गाय ने गुस्से में फुसफुसाते हुए कहा, बंदर, थोड़ा तमीज से पेश आओ, ये एक 5 स्टार होटल है, कोई जंगल नहीं है। डॉग ने समझाया, मैडम, रूम की चाबी हाथ में देकर प्यार से मुस्कुराना पड़ता है। कबूतर बोला, मैंने तो मेहमान को चाबी देते ही कह दिया, शुभ यात्रा। गाय ने माथा पीट लिया, अरे तू रिसेप्शन पर कविता सुनाना बंद कर। थोड़ी देर बाद किचन में बंदर को ताजे ताजे समोसे दिखे और उसने फटाफट 3 समोसे चट कर लिए। डॉग दौड़ता हुआ आया, अरे ये तो मेहमानों के लिए थे। बंदर ने मासूमियत से मुंह बनाते हुए कहा, मैं तो बस टेस्ट कर रहा था कि कहीं इसमें जहर तो नहीं है। कबूतर ने सलाह दी, किचन में मत खाओ, नहीं तो शेफ हमें भगा देगा। गाय ने सबको डांटा, चलो बातें बंद करो और रूम सर्विस का ऑर्डर लेकर जाओ। डॉग ने खाने की ट्रॉली को धक्का देना शुरू किया, लेकिन वो एक तरफ झुकने लगी और पलटने ही वाली थी। तभी बंदर ने एक जोरदार छलांग लगाई और एकदम फिल्मी हीरो की तरह हवा में ही प्लेटों को पकड़ लिया। कबूतर ने ताली बजाते हुए कहा, वाह, ये होटल कम और स्टंट शो ज्यादा लग रहा है। गाय ने सबको शांत कराया, चुप हो जाओ सब, मेहमानों को परेशान मत करो। तभी एक मेहमान ने आवाज लगाई, क्या मुझे थोड़ी चाय मिल सकती है? डॉग ने तुरंत जवाब दिया, बिल्कुल सर, मैं अभी लेकर आता हूँ। लेकिन उससे पहले ही बंदर ने चाय की ट्रे उठा ली और हड़बड़ी में सारी चाय गिरा दी। कबूतर ने उसे डांटा, बंदर, थोड़ा संभल कर, ये होटल का चिकना फर्श है, पेड़ की कोई टहनी नहीं है। गाय ने कहा, चलो कोई बात नहीं, दोबारा चाय बनाओ। किचन में शेफ ने गुस्से से कहा, ओए जानवरों, ये कोई मामूली जगह नहीं, ये एक 5 सितारा होटल है। इस बार डॉग और गाय ने मिलकर एकदम परफेक्ट चाय बनाई, बिना एक भी बूंद गिराए। मेहमान ने चाय पी और तारीफ करते हुए कहा, वाह क्या चाय है, बहुत बढ़िया। बंदर तुरंत बोला, शुक्रिया सर, लाइए, मैं भी ज़रा ट्राई करके देखता हूँ। गाय चिल्लाई, नहीं, उसके लिए अलग कप में बनाओ। कबूतर बेचारा हैरान था, मुझे तो यही समझ नहीं आ रहा कि ये होटल आखिर चल कैसे रहा है। तभी अचानक जोर जोर से फायर अलार्म बजने लगा और होटल में भगदड़ मच गई। सब घबरा गए। डॉग ने तुरंत अंदाजा लगाया, पक्का बंदर ने फिर से टोस्ट जला दिया होगा। बंदर ने धीरे से कहा, अरे वो तो गलती से माइक्रोवेव में स्टील की प्लेट रख दी थी। गाय ने गुस्से में कहा, बस बहुत हो गया, अब कोई भी किचन के अंदर नहीं जाएगा। कबूतर बोला, चलो अब सब लॉबी में चलकर मेहमानों को संभालते हैं। थोड़ी देर में एक बुजुर्ग मेहमान लॉबी में आए। स्वेगी एनिमल टीम ने एक साथ झुककर उन्हें नमस्ते किया। उनके चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान आई और उन्होंने कहा, तुम लोग बहुत मेहनती हो, दिन भर भाग दौड़ करते रहते हो, खूब तरक्की करो। ये सुनकर टीम का दिल खुश हो गया और सब मुस्कुराने लगे। गाय ने गर्व से कहा, आज का दिन बहुत मुश्किल था, पर देखो हमने कर दिखाया। डॉग ने अपनी पूंछ हिलाते हुए कहा, स्वेगी एनिमल टीम जहां भी जाती है वहां मस्ती और मेहनत दोनों साथ साथ चलती हैं। अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।